الأجل مولى مولى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه فداء. أجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين. حضرات عزیز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس وقت ہم سب خداوند عالم کی دعوت کے اوپر اس کے مہمان ہیں اور خداوند عالم ہمارا میزبان ہے. خداوند عالم نے اس میزبانی میں اپنی طرف سے کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی ہے اور ہمیں اس مہینے میں دعوت دی ہے جو مہینہ سب سے افضل مہینہ ہے، اور ان دنوں میں دعوت دی ہے جو سال کے تمام دنوں سے بہتر ہے، اور ان راتوں میں دعوت دی ہے جو تمام راتوں میں بہتر ہے. تو خداوند عالم نے اس مبارک مہینے میں ہم کو جو دعوت دی ہے تو اس کا احترام بھی کیا ہے، اہتمام بھی کیا ہے، اس مہینے کو سب سے بہتر مہینہ قرار دیا اور ان راتوں کو سب سے بہتر رات قرار دی. اور ہماری عزت افزائی اور ہمیں جو شرف عطا کیا وہ یہ کہ اس نے ہماری سانس کو تسبیح کا درجہ دیا اور ہمارے سونے کو، نیند کو عبادت کا درجہ دیا، اور اس نے پذیرائی یہ کی کہ اس نے اس مبارک مہینے میں ہمارے لیے جنت کے سارے دروازے کھول دیے اور جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے، اور گناہوں پر آمادہ کرنے والے اور بہکانے والے شیطانوں کو زنجیروں میں بند کر دیا. اس کے علاوہ ہمیں یہ دعوت دی کہ اس میں تمہاری دعائیں قبول ہوں گی، مستجاب ہوں گی اور تمہارے اعمال قبول ہوں گے. یہ سند اور یہ گارنٹی بقیہ کسی اور مہینوں میں نہیں ملتی. شرطیں ہیں، لیکن جس طرح سے خداوند عالم نے اس مال کا عمل کم فیہ مقبول و دعا کم فیہ مستجاب، اس مہینے میں تمہارے اعمال قبول ہوں گے اور تمہاری دعائیں مستجاب ہوں گی. اس مبارک مہینے میں ہم بدن کے علاوہ اپنے روح سے خداوند عالم کے مہمان ہیں، ورنہ ہمارا گھر وہی گھر ہے، چار دیواری وہی چار دیواری ہے، دیکھنے میں صبح و شام وہی صبح و شام ہے، وہی کھانا وہی پینا وہی ہم. لیکن اگر ہم دل کی نگاہوں سے دیکھیں تو پورا منظر بدلا بدلا سا نظر آتا ہے. ہم اس وقت اپنے بدن کے ساتھ نہیں، وہ اپنے روح کے ساتھ خداوند عالم کے مہمان ہیں، اور اس مبارک مہینے میں
जो बात हमसे कही गई है और हमारे लिए जो खुदाबंद आलम ने सेल लगाई है मगफरत की, और हम एक मामूली सी चीज में तुम्हें बख्श देंगे, और उसी तरह हम इस बात में मुतवज्जे किया है कि जो अगर कोई शख्स इस मुकद्दस महीने में, इस मुबारक महीने में अपने आप को न बख्शवा सके तो उससे ज्यादा बदबख्त और उससे ज्यादा शकी कोई नहीं है। दादा ये महीना इबादतों का महीना है, कुरान करीम की तलावत का महीना है, और ये महीना हर एतबार से अजीम महीना है। खुदाबंद आलम ने इस महीने में जो बरकतें दी हैं उसने सारी आसमानी किताबें मुबारक रमजान में नाजिल फरमाई है। तौरात इसी मुबारक महीने की 6 तारीख को नाजिल हुई, इंजील इसी महीने की 12 या 13 तारीख को नाजिल हुई, जबूर इसी महीने की 18 तारीख को नाजिल हुई, और कुरान करीम इसी महीने में 23 पीर की रात को नाजिल हुआ है। तो ये महीना नुज़ूल कुतुब आसमानी का महीना है, नुज़ूल रहमत रब्बानी का महीना है, हमारी बख्शिशों का महीना है। हम खुदाबंद आलम के इस महीने में मेहमान हैं। दादा हमारी कोशिश ये होना चाहिए हम इस मुकद्दस महीने में ज्यादा दादा अपना वक्त खुदा के इबादत में निकालें और अपने गुनाहों की मगफरत के लिए निकालें। रबाब ने देखो तुम्हारे गुनाहों ने तुम्हारी पुश को खमीदा कर दिया है, गुनाहों का बोझ इतना ज्यादा है कि कमरें झुकी हुई है, गर्श हमें जाहरी निगाहों से ये कमरे और ये पुश झुकी हुई नजर नहीं आती, लेकिन वो इंसान जो बातिन की निगाह रखता है, जो बसीरत की निगाह रखता है, उसको पता है कि एक गुनाह कितनी अजीम गुनाह होती है और उसका बोझ कितना ज्यादा होता है। फरमाते देखो गुनाहों ने तुम्हारी पीठ को झुका दिया है, तुम्हारे पुश को खमीदा कर दिया है, लिहाजा तुलानी सजदे किया करो। ये तुलानी सजदे तुम्हारे गुनाहों की बख्शिश का सबब बनेगी। इस मुकद्दस महीने में हमें जहाँ और बहुत से अमाल अंजाम देना चाहिए, वह इस मुकद्दस महीने में हमें नमाज शब का खास ख्याल रखना चाहिए। जबसे नमाज शब हमें साल के हमेशा हर दिन पढ़ना चाहिए, लेकिन इस मुकद्दस महीने में हम कोशिश करें कि हमारी नमाज शब किसी भी शक्ल सूरत में अज़ा न होने पाए। खुदाबंद आलम ने नमाज शब के ताल्लुक से जो कुरान करीम में सवाल लिखा है उसको कोई अंदाजा नहीं कर सकता। हम इन सवाब को देखें तो यकीनन हम कोशिश करेंगे कि जिंदगी में एक रात भी नमाज शब हमारी कज़ा न होने पाए। सूरह मुबारक सजदा की आयत है, 16वीं और 17वीं आयत है, तदजाफ जुनूबहुम अनिल मजाज يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون। ये लोग अल्लाह की खुशनूदी की खातिर, अल्लाह से मुलाकात की खातिर अपने नर्म बिस्तरों से उठ जाते हैं, करवटें लेते रहते हैं, इंतजार करते रहते हैं उस वक्त का जब नमाज शब का वक्त आएगा। يدعون ربهم ये अपने रब को पुकारते हैं, अपने रब से दुआ करते हैं, खौफ के आलम में भी और तमा के आलम में भी, और जो हमने इनको दिया है अल्लाह की राह में इसको खर्च करते हैं। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, हम पर अल्लाह के एक बड़ा रहम और करम यह कि अल्लाह ने हमें अहले बैत जैसे इमाम अता किए हैं, जो खुदा की तरफ से हमें बातें बताते हैं और हमारे मुस्तकबिल को हमारे हाथों से तामीर करवाते हैं। इमाम जाफ़रदी अलैहिस्सलाम इस आयत के ज़ाहिर में क्या फरमाते हैं, गौर से सुने।
और उसको अपने दिल की गहराइयों में उतारने की कोशिश करें और दुआ करें कि इनायतों पर आप भी अमल कर सकें और आप दुआ करें हमें भी तौफीक मिले, इस गुनाहगार को भी तौफीक मिले, आपकी दुआओं के सदक़े में ये गुनाहगार भी इस पर अमल कर सके। इमाम फरमाते हैं कि कुरान करीम में जितने अमाल जिक्र हुए हैं, मा मिन अमलिन हसनिन यअमलुल अब्द, कोई नेक अमल ऐसा नहीं जिसका इंसान अंजाम देता हो मगर ये खुदा बंदे आलम ने उसका सवाब कुरान करीम में लिख दिया है। इल्ला सलातुल लैल, मगर नमाज शब वो है कि जो इतनी अजीम है खुदा उसका कुछ सवाब लिखा नहीं है, यानी इतना सवाब है काबिल तहरीर नहीं है। فَإِنَّ اللَّهَ لَمْ يُبَيِّنْ سَوَابَهَا لِعَظَمِ خَتَرِهَا عِنْدُهُ, खुदा बंदे इसलिए नमाज शब का सवाब नहीं बयान किया क्योंकि नमाज शब अल्लाह के नजदीक बहुत अजीम दर्जा रखती है और इसका सवाब भी बहुत ही ज्यादा है। अब गौर करें, ये नमाज शब, ये रात की तारीकी में पढ़े जाने वाली नमाज, ये सुबह की नमाज से पहले पढ़ी जाने वाली नमाज खुदा को कितनी पसंद है। खुदा फरमाता है फला तअलम नफ्सुन वमा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन जज़ाअ बिमा कानू यअमलून। फला तअलम नफ्सुन, किसी नफ्स को नहीं मालूम है, वमा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन, उनकी आंखों की ठंडक के लिए अल्लाह ने क्या क्या जखीरा कर रखा है। यानी जो भी हम सोचे, जो भी हम ख्याल करें, उससे ज्यादा रखा। फला तअलम नफ्सुन मौफिया लहुम मिन कुर्रत आयुन जज़ाअ बिमा कानू यअमलून, किसी नफ्स को नहीं मालूम है कि खुदा बंदे आलम के क्या क्या जखीरा रख के क्या देगा। बाद रवायतों मिलता है जो लोग नमाज शब पढ़ते हैं खुदा बंदे आलम उनको वो सवाब देगा जिसको कोई सोच नहीं सकता। मैं वक्त की तंगी के एतबार से सिर्फ आपके सामने एक रवायत पढ़ता हूं, देखे कि आप देखे नमाज शब का सवाब खुदा बंदे आलम ने क्या रखा है। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सलातुल लैल मर्ज़ातु रब, नमाज शब अल्लाह की रजा है। जो नमाज शब पढ़ता है वह अल्लाह की रजा हासिल करता है। वह हुब्बुल मलाइका, मलाइका की मोहब्बत का सबब है। यानी जो शब नमाज शब पढ़ता है मलाइका उससे मोहब्बत करते हैं। वह सुन्नतुल अंबिया, ये नमाज शब अंबिया की सुन्नत है। वह नूरुल मारिफा, मारिफत का नूर है। जो नमाज शब पाबंदी से पढ़ता है अल्लाह की खातिर, अल्लाह उसके दिल को अपनी मारिफत से मुनव्वर कर देता है और मारिफत खुदा सबसे अजीम और कीमती चीज है। वासुलुल ईमान, ईमान की असल जड़ है। वह राहतुल अब्दान, बदन की राहत का सबब है। हम समझते हैं कि रात में उठेंगे, सुबह से उठेंगे तो हमको थकान महसूस नहीं, यही हमारी राहत है। खुदा से मुनाजात, खुदा से मुलाकात, इससे बेहतर राहत का सामान क्या होगा। अगर आपका कोई दोस्त जो अजीज तरीन दोस्त हो आपसे मिलने के लिए आए और आप उससे मुलाकात के लिए बेचैन हो, तो अगर वो आपसे मिलने के लिए आए और आप उससे गुफ्तगू करें तो कहाँ की थकान, कहाँ की थकावट का दोस्त की गुफ्तगू में वो मजा मिलता है जो बाकी किसी चीज में नहीं मिलता। तो वो लोग जो अल्लाह से मार्फत रखते हैं, जिनका दिल अल्लाह की मार्फत से भरा हुआ है, उनको जो इस रात की तारीकी में सुबह कुद्दूस कहने मजा मिलता है, वो बड़े से बड़ी रजाओं में नहीं मिलता। वकराहियतु शैतान, शैतान को यह नमाज बहुत ज्यादा नापसंद है। वस्सलाहुन अलल आदा, ये नमाज शब दुश्मनों के खिलाफ बेहतरीन असलहा है।
आज हम दुनिया में जिंदगी बसर कर रहे, नमालूम हमारे दुश्मनों की तादाद कितनी ज्यादा है, हम कहां से सिक्योरिटी फराम करें। आवाज आती है कि तुम नमाज शब पढ़ो, हम तुम्हारी सिक्योरिटी फराम करेंगे। वो इजाबतुल लिदुआ, दुआ की कबूलियत और दुआ के मुस्तजाब होने का जरिया है। वो कबूल आमाल, नमाज शब के जरिए आमाल कबूल होते हैं। वह बरकतुम फिर रिस्क, और रिस्क में बरकत भी होती है। बाद रवायतों मिलता है कि वो शख्स जो नमाज शब पढ़ता है वो दिन में कभी भूखा नहीं रह सकता, खुदा उसको जरूर बेजरूर रिस्क देता है। नमाज शब रिस्क में इजाफे का सबब है। वह शफीउन बैन साहिबहा व बैन मलक मौत, नमाज शब पढ़ने वाले के दरमियान और मलकुल मौत के दरमियान शिफात का जरिया है। यानी नमाज शब मलकुल मौत से सिफारिश करेगी, शिफात करेगी कि नमाज शब पढ़ने वाले के साथ हुस्न सुलूक से पेश आए, नरमी से पेश आए, सख्ती से पेश ना आए। व सिराजुन फी अम्रही, नमाज शब अम्र में चिराग है। अगर कोई शख्स चाहता उसकी कब्र मुनव्वर रहे, सबरों तख्ता लगा करके मिट्टी डाल करके चले जाते हैं, लेकिन चाहता ये छोटी सी कब्र उसके लिए मुनव्वर रहे, वह रोशनी रहे, वह चिराग रहे, कि नमाज शब कब्र का चिराग है। वह फिराशुन मिन तहत जंबही, उसके लिए बेहतरीन बिस्तर है। हम दुनिया में रहते हैं तो हम जब रात में सोने लगते हैं तो अंधेरे में नींद नहीं आती, हम सब चिराग जला लेते हैं, लाइट लैंप जला लेते हैं और नर बिस्तर पर सोने के आदि होते हैं, हमें खुदरी जमीन पर सोना अच्छा नहीं लगता। तो आवाज देते, अगर तुम चाहते हो तुम्हारी कब्र में रोशनी रहे और तुम्हारी कब्र में तुम्हें बेहतरीन नर बिस्तर मिले तो नमाज शब पढ़ो, ये नमाज शब तुम्हारे लिए बेहतरीन नर्म और गुदाद बिस्तर का काम करेगी। व जवाब उन मुनकर व नकीर, और जब कब्र मुनकर और नकीर हमसे सवाल करने के लिए आएंगे, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा खुदा कौन है, तुम्हारा नबी कौन है, तुम्हारा इमाम कौन है, तो नमाज शब पढ़ करके उसको जवाब देगी। हम खामोश रहेंगे, नमाज शब हमारी तरफ से जवाब देगी। व मूल सुन व जायर फी कब्र ही इला यौमिल क़ियामा, हम लोग आमतौर से अपने मरने वालों को दफन करके चले आते हैं, फिर कभी साल भर में छह महीने में या एक महीने में या बहुत शरीफ इज्जतदार बहुत ही साले औलाद होती है तो हफ्ते में एक मरतबा। लेकिन अगर कोई नमाज शब पढ़ता है तो नमाज शब उसकी कब्र में उसकी दोस्त है, कब्र में उसकी ज्यारत करने वाली, कब तक, एला यौमिल क़ियामा, सुबह क़यामत तक, कोई आए या ना आए, कोई मिलने को आए या ना आए, कोई फातिहा पढ़ने को आए या ना आए, लेकिन नमाज शब उसकी कब्र में उसका दोस्त है, कब्र में उसकी जाहिर है। फ़ाइदा काना यौमुल क़ियामत कानत सलातु ज़िल्लन फौक़हु व ताज़ा रासही, जब मैदान कयामत आएगा और सब लोग परेशान होंगे कयामत की गर्मी से, कयामत की गर्मी वो कयामत खेस गर्मी कि सूरज सवा नज़े के ऊपर, हर आदमी भून रहा होगा, ऊपर से आग, दाहिनी तरफ से आग, पैर से आग, समझने की ठहरने की ताकत नहीं है, कैसे मौके के ऊपर जब मैदान कयामत की गर्मी उस पर होगी, कहने के ये नमाज शब उसके सर पर एक साया होगी और उसके सर पर एक ताज होगी, उसके ऊपर एक साया होगी। जब सब लोग मैदान कयामत की गर्मी से परेशान होंगे, नमाज शब पढ़ने वाला नमाज शब के साये में इत्मीनान के साथ खड़ा होगा। वलिबासन अला बदनही, सब लोग मैदान कयामत में उरिया महसूस किए जाएंगे,
लेकिन नमाज शब पढ़ने वाला बेहतरीन लिबास में मैदान कयामत में पेश किया जाएगा। वह नूर अन यस आ बैन यदै, और नमाज शब वो नूर होगी जो अपने पढ़ने वाले के आगे आगे चलती रहेगी। जैसे रात की तारीकी में चलते हैं तो वो लोग जिनके आगे कोई नूर नहीं होता तो किस तरह से लड़खड़ाते हैं, लेकिन जो आगे जिनके नूर होता है वो आसानी से चले जाते हैं कि नमाज शब वो नूर होगी जिसके आगे आगे चल रहा होगा और हम उसके पीछे पीछे चल रहे होंगे। वसितरन बैन हुआ बैन नार, ये नमाज शब उसके दरमियान और आग के आज जहन्नम दरमियान एक पर्दा होगी जो उसको जहन्नम की गर्मी से रोकोगी। वो हुज्जत लिल्मुमिनीन बैन यदिल्लाह तआला, और अल्लाह के सामने मोमिन की हुज्जत होगी, दलील होगी, मगफरत का सबब होगी। वसिअलन फिल मीजान, अल्लाहु अकबर, ये नमाज शब मीजान अमल के पल्ले को भारी करार देगी। ये नमाज शब हमारे अमल के पल्ले को भारी करार देगी। व जवाज अल सिरात, और हमें पुल सिरात से आसानी से गुजार देगी। पुल सिरात से आसानी से गुजरने का मतलब ये है हम उस रास्ते से गुजर रहे हैं, उस पुल से गुजर रहे हैं जो आग से ज्यादा गर्म, तलवार से ज्यादा तेज और बाल से ज्यादा बारीक है। नमाज शब अपने पढ़ने वाले को इस पुल सिरात से आसानी से गुजार के जन्नत में पहुंचा देगी। वह मिफ्ताह लिल जन्ना, ये नमाज शब जन्नत की कुंजी है। लअन्न सलात तकबीर व तमहीद व तस्बीह व तमजीद व तकदीस व तअज़ीम व क़िराअत व दुआ, क्योंकि नमाज में तकबीर भी है, अल्लाहु अकबर भी है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन भी है, सुबहानअल्लाह भी है, रहमान रहीम भी है, सुब्बुह कुद्दूस भी है, सुभान रब्बी अल अज़ीम व बिहम्दिही है, क़िराअत भी है, दुआ भी है। व अन्न अफ़ज़ल अल अमाल कुल्हा सलातु लवक्तिहा, देखो बेहतरीन अमल नमाज को अपने वक्त पढ़ना है। तो आइए कोशिश करें इस मुकद्दस महीने में ये नमाज शब हमारे कजा न होने पाए, हम मुफस्सल पढ़ते रहे, ताकीद के साथ पढ़ते रहे, एहतमाम से अपने, लेकिन ये याद रहे ये नमाज सारे फजाइल जो नमाज शब के बयान किए गए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये उन्हीं लोगों के लिए है जो अहले बैत की विलायत रखते हैं, जो अहले बैत की इमामत के कायल है उन्हीं लोगों के लिए। और मैं आज सुनूं कि वो शख्स जिसके दिल में विलायत अहले बैत है, मोहब्बत अहले बैत है, और जिसके अमल की कबूलियत की जमानत अल्लाह ने ली है, उसको अमल के मैदान में पीछे नहीं रहना चाहिए। गरचे इस वक्त हम मुसीबतों में गिरफ्तार हैं और घरों में कैद हैं, क्यों नहीं इस फुर्सत से इस्तिफादा करते और रात की तारीकी को नूर बनाए और अल्लाह से मुनाजात करें, नमाज शब न छोड़े। इंशाल्लाह अंदाज करूंगा कि नमाज शब आसान भी है, बहुत आसान है, बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। खुदा बंदे मुताल हम सबको और आप सबको इस मुकद्दस महीने में अपने रहम करम से बेहतरीन बेहतरीन तौफीक अता करे, ताकि उस मुबारक महीने में हम अल्लाह के अच्छे मेहमान बन सके और अच्छी तरह उसकी इबादत कर सके। गुजारिश है इस मुकद्दस महीने में ये नमाज शब हमारी नहीं छूटना चाहिए, हम पाबंदी से नमाज शब पढ़े और इसमें अव्वल व आखिर दुआ करें तो अपने इमाम की जुहूर की, जो हमारे नमाज शब की कबूलियत का सबब बने। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद।